आप लोग भी अपने YouTube वीडियो में कुछ इस टाइप से इंगेजिंग साउंड इफेक्ट यूज करना चाहते हो, डाउनलोड करना चाहते हो, बट आप लोग को पता नहीं है इसको अपने इंगेजिंग साउंड इफेक्ट को आप लोग फ्री में डाउनलोड कैसे कर सकते हो। दिस इज वीडियो इज़ फॉर यू। तो ऐसे कई सारी वेबसाइट मिल जाएंगी जो साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करते हैं, बस उसमें से कुछ पेड होते हैं और कुछ फ्री होते हैं। तो उसमें आप लोग फ्री वाले जैसे साउंड इफेक्ट डाउनलोड करते हो तो आप लोग को कॉपीराइट स्ट्राइक आने का खतरा है। लेकिन इस वीडियो में आप लोग के लिए लेके आऊँ मोर देन 100 साउंड इफेक्ट जो आपकी वीडियो को इंगेजिंग बना देगी, इंटरेस्टिंग। लेकिन आपको कुछ वायरल साउंड इफेक्ट का डेमो देता हूँ, इसको आप लोग को ढूंढने में आसानी होगी। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो हमारे YouTube वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना है, वहाँ से आप लोग सीधा हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना और वहाँ आप लोग फ्री में डाउनलोड कर सकते हो और अपने YouTube वीडियो में यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो वहाँ आप लोग जाके साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में है दोस्तों, आप लोग को कोई पेड नहीं है। ठीक है, अगर आप लोग को इस वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर देना। ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में कोई अच्छे टॉपिक के साथ।